नए साल पर एक बंदा नहीं नहाया। ऐसा कौन सा बंदा है यार जो नए साल पर नहीं नहाया? वो इस वक्त हम सबके बीच में खड़ा है। मैं उसका भांडा फोड़ दूंगा। तो इसकी तरफ देखकर क्यों कह रहा है? ये तो सबसे ज्यादा सेंट की खुशबू मार रहा है। यार रामजादा बिना नहाए सेंट मार कर आया है। मैं इसकी छत पर देख कर आ रहा हूँ, इसकी एक भी गीली चड्डी नहीं टंगी। मेरे जानू के बारे में ऐसा मत बोल। इसकी चड्डी चेक करो, साफ सुथरी नहीं पहनी होगी इसने। मुझे तो लगता है खुद ही नहा कर नहीं आया तभी इतनी बातें बना रहा है। चल तू भी दिखा चड्डी, मैं भी दिखाता हूँ। जिसकी चड्डी गंदी पता लग जाएगा कि वही नहा कर नहीं आया। चल दिखाता हूँ मैं अपनी चड्डी, चल चल। हाँ हाँ दोनों चलो। हाँ चल, तो अभी पता लग जाएगा। अबे जाने दे यार, मेरी चड्डी में छेद है। अरे देखो देखो भाग रहा है ये। साला भाग गया ना बहाने बनाकर। जाओ देखो उसकी चड्डी।